कम हो पर टेस्ट से करना हो नो कॉम्प्रोमाइज, तब सूजी का चीला होता है मेरा जुगाड़ू हीरो। इसे बनाने के लिए सूजी, दही और पानी डाल के मिक्स करेंगे। फिर अनियन, कैप्सिकम, टोमेटो, ग्रीन चिली, चिली फ्लेक्स, सॉल्ट, कोरिएंडर लीव्स डाल के मिक्स कर लेंगे। तवे पे ऑयल डाल के चिले के बैटर को फैलाएंगे। इसे दोनों साइड से क्रिस्पी होने तक सेक लें और जब भी भूख लगे इसे 15 मिनट में बना के चटनी और चाय के साथ एंजॉय करो। जब टाइम कम हो